ये दोनों बगुले मेरे परम मित्र हैं। मुझे आता देख के तुरंत आ जाते हैं बेचारे। मैं जैसे ही सुबह मुंह में पानी लगाने के लिए आता हूँ तो मुझे कहीं से भी देख लेते हैं और तुरंत आ जाते हैं उड़ के, क्योंकि इनको पता है ये पानी लगाएगा। क्योंकि इसमें पानी लगाते समय छोटे छोटे कीटे पतंगे झींगुर वगैरह ये सब निकलती है, तो इनको भोजन मिलता है। तो ये मुझे तुरंत देख लेते हैं और मैं साथ उड़ के आ जाते हैं। और जब तक मैं पानी लगाता हूँ तब तक साथ रहते हैं बेचारे। बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है इन लोगों को मेरा। दोनों मस्त है।